تعال شبعك حب شبعك دلال، تعال يا ابن الحلال، بس لك منطي مجال، تعال تعال تعال. تعال شبعك حب شبعك دلال، تعال يا ابن الحلال، بس لك منطي مجال، تعال تعال تعال. اريد اقول لك اني قافل عليك، واريد اشرد بيك تروح ما اخليك، تعال تعال تعال. ويل ويل شلون انام واني موتني الغرام، روحي متخبل عليك هواي. تعرف احساسي شنو خبل وكلش حلو، واللي متخبل عليك هواي. تعال شبعك حب شبعك دلال، تعال يا ابن الحلال، بس لك منطي مجال، تعال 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 تعال. واريد اشوف فيك تعال احبك، تعال احبك حب خرافي، تعال حب قوي مو عالبال، فديت هذا الجمال، تعال تعال تعال. बोनफायर नाइट में आने वाले तमाम तलबा तालिबात स्टाफ को और ख़ासकर हमारी तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी मिस्टर एंड मिसेस विंग कमांडर को दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ। आप मेहमान नहीं रौनके महफिल होंगे, आप मेहमान नहीं रौनके महफिल होंगे, मुद्दतों याद रहेगा कोई आया था। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, मैं आज की इस पुरवकार तकरीब का बाकायदा आगाज उस हस्ती के नाम से करूंगा जो अपनी ज़ातो सिफ़ात में वहदहू ला शरीक है। तेरी कुदरतों का शुमार क्या, तेरी वुसअतों का हिसाब क्या, तुम मुहीत आलम रंगो हो, तेरी शान जल्ला जलालहू। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, वक्त हुआ चाहता है तलावत कुरान पाक का। तलावत कलाम पाक के लिए मैं दावत दूंगा जमात तहम के तालिब इल्म हामिद को कि वो स्टेज पर आएं और तलावत कलाम पाक से हमारे दिनों को मुनव्वर फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्समाइ वत्तारिक़ वमा अदराक मत्तारिक़ النجم الصاكب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء
يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالحزن إنهم يكيدون كيدا وأكيدون كيدا فمهل الكافرين عمهلهم رويدا صدق الله العظيم खुदा का जिक्र करे जिक्र मुस्तफ़ा न करे, खुदा का जिक्र करे जिक्र मुस्तफ़ा न करे, हमारे मुंह में हो ऐसी जुबान खुदा न करे। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, वक्त हुआ चाहता है नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नात पेश करने के लिए मैं दावत दूंगा फातिमा फ़ारूक को कि वो स्टेज पर आएं और नाते रसूल मकबूल सुनाएं। हमने आँखों से देखा नहीं है मगर हमने आँखों से देखा नहीं है मगर उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, जिसने लाकर कलामे मोहम्मद मदीने में मौजूद है, वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है। हमने माना कि जन्नत बहुत है ऐसी, हमने माना कि जन्नत बहुत है ऐसी, छोड़कर हम मदीना न जाएं कहीं, यूं तो जन्नत में सब है मदीना नहीं, यूं तो जन्नत में सब है मदीना नहीं, और जन्नत मदीने में मौजूद है। हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, हमने आँखों से देखा नहीं है मगर उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है, उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है। Mr. and Mrs. Wing Commander.
खवातीन और हज़रात, अब वक्त हुआ चाहता है बनाना ईटिंग कंपटीशन का। मैं तलबा से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो स्टेज पर आ जाएं और बनाना ईटिंग कंपटीशन का बाकायदा आगाज करें। आपका टाइम स्टार्ट होता है, शुरू करें। देखते हैं कौन से स्टूडेंट्स आज का ये मुकाबला विन करते हैं। आप लोगों की भरपूर तालियां होनी चाहिए स्टूडेंट्स के लिए, हौसला अफजाई करेंगे। होनी चाहिए स्टूडेंट्स के लिए। इंतहाई दिलचस्प मुकाबला जारी है। चारों टीमों के माबैन देखते हैं कि कौन सी टीम विन करती है। ये टीम किया है इन्होंने। फुल तालियां होनी चाहिए टीम जी के लिए। हज़रात, अब मैं हमारी आज की इस तकरीब के मेहमान खसूसी मिस्टर एंड मिसिज सेक्टर कमांडर चोलिस्तान रेंजर्स, आपसे इल्तमास करूंगा कि सर आप आए और फायर लिफ्ट का बाकायदा आगाज करें। पेश किया जाएगा और इसके साथ साथ झूमर भी खेली जाएगी जो कि स्टाफ और स्टूडेंट्स की जानिब से ढोल वाले भाई आ जाएं। अभी फायरवर्क्स का शानदार मुजाहिरा आपके सामने किया जाएगा। फायरवर्क्स का मुजाहिरा आपके सामने किया जा रहा है रेंजर्स पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज कानपुर। बोनफायर नाइट की रंगारंग तकरीब जारी है जिसमें मैं आने वाले अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमान मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, रेंजर्स पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज कानपुर में जारी बोनफायर नाइट इवेंट में जो हमारी तकरीब के जो सिंगर हैं वो आ चुके हैं और वो तो चंद ही लम्हों के बाद अपने फन का मुजाहिरा आपके सामने पेश करेंगे। तो मैं उनसे इल्तमास करूंगा कि वो काइंडली स्टेज पर आ जाएं और बाकायदा आगाज करें। बहुत शुक्रिया रेंजर्स, आपने इनवाइट किया। ऐसे कुछ शायरी के बोल आपको सुनवाता हूँ। कोई आंखें लगा के आ जाता, कोई सोचें लगा के आ जाता, तेरी बोली लगी हुई होती मैं तो सांसें लगा के आ जाता। बहुत मुकद्दस था दिल हमारा ज़मीं पे मारा, नहीं जो टूटा उसे दोबारा ज़मीं पे मारा। मैं आसमां से खफा हुआ तो उड़ान भर ली, वहां पहुंच के हर एक सितारा ज़मीं पे मारा। तुम्हारी यादों तुम्हारी बातों का एक गट्ठड़ था, बोझ सर पे अभी उतारा ज़मीं पे मारा। जिंदा थे तो ज़मीं पे पाँव नहीं थे धरते, जो मर चले तो ज़मीं का गारा ज़मीं पे मारा। मैं बरसों पहले ये नाम दिल से भुला चुका था, लेकिन समय याद ही है फिर पुकारा ज़मीं पे मारा।
अल्लाह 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 अल्लाह। ये ज़मीं जब ना थी, ये जहां जब ना था, ये ज़मीं जब ना थी, ये जहां जब ना था, चांद सूरज न थे, आसमां जब न था, राज़े हक भी किसी पर आया जब न था, राज़े हक भी किसी पर आया जब न था, जब न था कुछ यहाँ, जब न था कुछ यहाँ था मगर तू ही तो। अल्लाह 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 अल्लाह। ला इलाहा तेरी शान या वहदहू, ला इलाहा तेरी शान या वहदहू, तू ख्यालो तजस्सुस तू ही आरज़ू, आँख की रोशनी दिल की आवाज़ तू, आँख की रोशनी दिल की आवाज़ तू, ख्वाब तो है भी तू होगा भी तू ही तू। अल्लाह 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 वफ़ाओं के हमसे तवक्को नहीं है, वफ़ाओं के हमसे तवक्को नहीं है, मगर एक बार आज़मा कर तो देखो, ज़माने को अपना बना कर तो देखा, हमें भी तुम अपना बना कर तो देखो, तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी, मोहब्बत की राह में आकर तो देखो, तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी, तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी, मोहब्बत की राहों में आकर तो देखो, किसी से लगा कर तो देखो, तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी, मोहब्बत की राहों में आकर तो देखो। खुदा के लिए छोड़ दो अब ये पर्दा, के लिए छोड़ दो अब ये पर्दा, ये है आज हम तुम नहीं गैर कोई, ये है आज हम तुम नहीं गैर कोई, शबे वस्ल भी है हिजाब इस कदर क्यों, जरा रुख से चल हटा कर तो देखो, शबे वस्ल भी है हिजाब इस कदर क्यों, जरा रुख से चल हटा कर तो देखो, तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी, मोहब्बत की राह में आकर तो देखो, जो उल्फत में हर एक सितम है गवारा, जो
हो किसी गैर को सदा कर तो देखो, तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी, मोहब्बत की राहों में आकर तो देखो, मोहब्बत की राहों में आकर तो देखो, मोहब्बत की राह। गम है या खुशी है तू, मेरी जिंदगी है तू, मेरी जिंदगी है तू। गम है या खुशी है तू, मेरी जिंदगी है तू, मेरी जिंदगी है तू। या खुशी है तू, मेरी जिंदगी है तू, मेरी जिंदगी है तू। आफतों के दौर में, आफतों के दौर में, आफतों के दौर में, आफतों के दौर में, चैन की घड़ी है तू, मेरी जिंदगी है तू, मेरी जिंदगी है तू, चैन की घड़ी है तू, मेरी जिंदगी है तू, मेरी जिंदगी है तू। दरमियाँ दोस्तों के दरमियाँ, दोस्तों के दरमियाँ, दोस्तों के दरमियाँ, वजह दोस्ती है तू, मेरी जिंदगी है तू, मेरी जिंदगी है तू। हम है या खुशी है तू, मेरी जिंदगी है तू, मेरी जिंदगी है तू। मेरी सारी उम्र में, मेरी सारी उम्र में, मेरी सारी उम्र में, मेरी सारी उम्र में एक ही कमी है तू, मेरी जिंदगी है तू, मेरी जिंदगी है तू, मेरी जिंदगी है तू। हम है या खुशी है तू, मेरी जिंदगी है तू, मेरी जिंदगी। मंगा दे तेल में पवा दिया गली तू, मंगा दे तेल में
मुस्कुराते रहो। दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है, दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है, दिल गलती कर बैठा। तुम्हारा क्या होगा? बोल तुम्हारा, तुम्हारा बोल तुम्हारा, तुम्हारा बोल तुम्हारा क्या होगा? दिल से तौबा, दिल की तौबा है दिल से, मेरे दिल की दिल से तौबा, दिल की तौबा है दिल से, दिल की तौबा है दिल, प्यार दोबारा ना होगा। बोल तुम्हारा, बोल तुम्हारा क्या होगा? बोल तुम्हारा, ओ यारा बोल तुम्हारा क्या होगा? जुगनू जुगनू करके तेरे मिलन के दीप जलाए, हमने जुगनू जुगनू करके तेरे मिलन के दीप जलाए, हमने जुगनू जुगनू करके तेरे मिलन के दीप जलाए, आंखों में मोती भर भर के तेरे ही दिल में हाथ उठाए, तेरे नाम के हर तस्वीर को सांसों के गले का हार, दुनिया भूली और सिर्फ तुम्हें, हाँ सिर्फ तुम्हें प्यार किया, तुम्हें हमसे बढ़कर दुनिया, दुनिया तुम्हें हमसे बढ़कर, तुम्हें हमसे बढ़कर दुनिया, दुनिया तुम्हें हमसे बढ़कर, हमको तुमसे बढ़कर कोई जान से प्यारा ना होगा। बोल कुफारा, बोल कुफारा, कुफारा बोल कुफारा, ओ यारा बोल कुफारा क्या होगा? दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है दिल, दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है दिल। है तमन्ना हमें तुम्हें दुल्हन बनाए, है तमन्ना हमें तुम्हें दुल्हन बनाए, तेरे हाथों पे मेहंदी अपने नाम की सजाए, तेरी लेने बनाए, तेरे सदके उतारे, है तमन्ना हमें तुम्हें दुल्हन बनाए। कहानी सुनो, जुबानी सुनो, मुझे प्यार हुआ था, इकरार हुआ था, मुझे प्यार हुआ था, इकरार हुआ था, है तमन्ना हमें तुम्हें दुल्हन बनाए। दीवाना हुआ, मस्ताना हुआ, तेरी चाहत में कितना दीवाना हुआ, मस्ताना हुआ, दीवाना हुआ, तेरी चाहत में कितना दीवाना हुआ, सदाएं सुनो, वफाएं सुनो, मुझे प्यार हुआ था, इकरार हुआ था, है तमन्ना तुम्हें अपनी दुल्हन बनाए, तेरे हाथों पे मेहंदी अपने नाम की सजाए। कहानी सुनो, जुबानी सुनो, मुझे प्यार हुआ था, इकरार हुआ था, मुझे प्यार हुआ था, इकरार हुआ था, मुझे प्यार हुआ था, इकरार हुआ था। हम तेरे शहर में आए हैं,
कलंदर दमादम मस्ती कलंदर दमादम मस्ती कलंदर अली दम दम दे अंदर हुसैनी लाल कलंदर ओ लाल मेरी ओ लाल मेरी मैं रोही दावासी बेकूफी होता जैसा कीड़े जोड़ फांसी और बेकूफी होता जैसा आप सबकी बदबू तालियां होनी चाहिए। आज तकरीब से हमारे रसूल से सेक्टर कमांडर जो सब विंग कमांडर हमें ज्वाइन करते हुए हमारी तकरीब को चांद लगाते हुए हमें क्लैपिंग होनी चाहिए। आप सब लोग थोड़ा सा करीब आ जाए, क्लैपिंग होनी चाहिए। विंग स्टूडेंट कॉलेज कानपुर रूम पर 9 तिरंगा रंग तकरीब जारी है। सबसे पहले मैडम प्रिंसिपल, विंग कमांडर, 10 विंग टूरिस्तान रेंजर्स, सेक्शन हेड्स, all the faculty members,
मेल टीचर्स एंड फीमेल टीचर्स एंड माय डियर स्टूडेंट्स, आप सबको फॉर्मली वंस अगेन अस्सलाम वालेकुम। बहुत खुशी की बात है कि तकरीबन इस साल के एंड में नए साल का आगाज़ हो जाएगा एक दिन बाद। तो इस बड़ी अच्छी पुरवकार, जोशीली और कलरफुल इवेंट का इनेकाद किया है रेजर पब्लिक स्कूल ने। आई ऑलवेज से कि रिक्रिएशन एक्टिविटीज़ हमेशा एकेडमिक्स के साथ साथ चलती हैं, तो रिक्रिएशन भी होनी चाहिए और साथ तालीम और एकेडमिक्स भी होनी चाहिए। दिस इज़ आल्सो पार्ट ऑफ लर्निंग। Once again, I congratulate to all the administration of Ranger Public School, headed by the principal, for organizing such a beautiful event. और इसी मौके की मुनासबत से एक दिन बाद आने वाला न्यू ईयर भी आप सबको मुबारक हो। हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल द स्टूडेंट्स ऑफ 9th and 10th grade who are here and the administration of the school. बहुत अच्छा इवेंट है, आप इसको एंजॉय करें। और इस इवेंट के ऊपर मैं बहुत ज़्यादा पढ़ाई वाली बातचीत नहीं करूँ। ब्राइट फ्यूचर के लिए, सक्सेसेस इन दी लाइफ के लिए दुआ को अल्लाह आप सबको कामयाब करें अपनी ज़िंदगी में, आप सबका हामी और नासिर हो और आप इस स्कूल से कुछ लेके जाए। इट्स ऑलमोस्ट 1 year प्लस। तकरीबन अक्टूबर में हमने शुरू किया था अपना ये सफ़र इस स्कूल के साथ। तो 1 साल 2-3 माह हो गए। मुझे बड़ी सेटिस्फेक्शन है और बड़ी खुशी है कि अल्हम्दुलिल्लाह ये स्कूल अपने इस इलाके में, हमारे इस शहर में अपनी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी दे रहा है और तालीम के मैदान में इसकी कारकर्दगी बहुत अच्छी है। और जो भी स्टूडेंट्स यहाँ से तालीम हासिल करके जाएंगे और जो तालीम हासिल कर रहे हैं वो मुल्क और कौम के लिए और इस इलाके के लिए बड़े सूरतमंद साबित होंगे। तो मेरी आपसे यही मेरी आपसे रिक्वेस्ट और नसीहत भी कि तालीम पे ज़रूर अपना फोकस रखें और अपने असातिज़ा से, जो कि बहुत अच्छी टीम है इसमें, इनसे सीखें और अपने आगे आने वाले फ्यूचर में अच्छे से अच्छा प्लान करें। थिंक बियॉन्ड व्हाट इज़ विजिबल, व्हिच आई ऑलवेज से। So best of luck for the school, RPS Kanpur. Best of luck the faculty and all the administration. So happy New Year once again. और इस बहुत अच्छे इवेंट को मुनक्कद करने के लिए इससे ज़्यादा मैं और क्या कह सकता हूँ कि इसका जो भी बिल है वो 50% हम सेक्टर हेडक्वार्टर देगा। तो सेंड द बिल टू मी एंड एंजॉय योर नाइट। थैंक यू वेरी मच।